चलिए। हम्म। जय हिंद। जैसे आप लोग देख सकते हैं, हम लोग कैंडी हिल के सबसे ऊपर में आ चुके हैं और यहाँ पे देख सकते हैं 15 अगस्त 26 जनवरी में यहाँ पे झंडा फहरता है पक्का। सम्मानित लेकिन प्रतीक। लेकिन यहाँ पे तो साफ सफाई है, लेकिन इधर देखिए, जस्ट इसका बगल इसके बगल में ज्यादा नहीं 5 मीटर 10 मीटर दूरी में बोतल का भंडार है। इधर देखिए, देखिए। पूरा अंदर तक देखिए। हाँ। और यही यही है देशभक्ति, कि सारा बोतल इधर उधर फेंक देना है और बस 15 अगस्त को 26 जनवरी को देशभक्ति दिखाना है। बस आप लोग से अनुरोध है, कृपया करके आप लोग आप लोग से अनुरोध है कि आप लोग बोतल मत यूज कीजिए, प्लास्टिक वाला अपना बोतल लेके आइए। सिंपल, ना रहेगा बांस, ना बचेगी बांसुरी। सिंपल। अगर इतना ही जरूरी है तो यूज कीजिए, लेकिन आप कूड़ादान में इसको डाल दीजिए। हाँ, डस्टबिन डाल दीजिए।